वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. आई वेलकम यू टू दिस सेशन ऑफ बेसिक थर्मोडायनेमिक्स. इन द लास्ट सेशन वी हैव डिस्कस्ड वेरियस टाइप्स ऑफ स्टडी फ्लो डिवाइसेस एंड वी हैव सीन द एनर्जी बैलेंसेस फॉर दोज डिवाइसेस. एंड इन टुडे सेशन वी विल बी सॉल्विंग सम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस सो दैट योर कॉन्सेप्ट गेट क्लियर. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज लाइक दिस. वी आर सॉल्विंग सम This book is, these questions are from the PK Nag, Unsolved Problems. So, the question is like this. First question, this question is, a blower handles 1 kg per second of air at 20 degrees centigrade. Blower is a device that is used to take air from one place and supply it to the other place. सबसे हम लोग blower तो, blower से सब लोग familiar है. Now, it is at the air is at 20 degree centigrade when it is being handled air at 20 degree centigrade and consumes a power of 15 kilowatt. Okay, the inlet and outlet velocity of the air are 100 meter per second and 150 meter per second respectively. Okay, everything is given. Now let's see what he is asking. After that we'll make a diagram. Find the exit air temperature assuming adiabatic conditions. Take Cp of air as 1.005 kilojoule per kg Kelvin. You have to find the exit temperature. Now, if you want to make a rough diagram, in this we can see that the inlet velocity is 100 meter per second and the outlet velocity is 150 meter per second. That is. If velocity has to increase, then obviously there will be a reduction in area. So we can show it like for showing purpose, we can show it. Otherwise, if you want to make a blower, you have to make some a complicated diagram. For that, for simplification, we are making a diagram like this. This is the inlet and this is outlet. Okay, so at the inlet, you have to find the outlet temperature. That means the air entering will be at 20 degree centigrade. So the inlet is here. This is 20 degree centigrade. 20 degree centigrade. And the velocity here, V1, if you want to write V1. We represent inlet as 1 and outlet as 2. V1 is 100 meter per second. Okay, meter per second. And the outlet velocity is 150 meter per second. Now you have to find the outlet temperature when some work has been given to this blower. To supply air from here to here, you need to create some vacuum and after that we'll supply it here. So W in is 15 kilowatt. In the question he has mentioned power needed is 15 kilowatt. So let's see whether we can solve it or not, or how can we solve it. Okay, so it's a very very easy problem. So let's see. First we'll write the energy balance equation. So whenever you are solving a conventional question, you must write the assumptions you are making, that this is a steady flow. This is a steady flow. Assuming the flow is steady, we can write it as energy, rate of energy in as rate is equal to rate of energy out. E dot in is equal to E dot out. So the energy is in the form of enthalpy H1 at the inlet plus V1 square by 2. But this, this quantity is in for per unit mass. So you have to multiply it by the mass flow rate of the air. Plus in this question, he has given you the rate at which energy has been given in the form of work. And the quantity is in kilowatt. That is, this is the total work supplied to the blower. This is not per unit mass. If it was per unit mass, then there was no need of multiplying this mass with this quantity. Okay, the mass with this quantity. Here is W in
ओके इज इक्वल टू एच टू प्लस वी टू स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू इन टू मास फ्लो रेट ऑफ एयर सो वेर एवर देर इज रेट वी यूज टू पुट एम डॉट ओवर दैट क्वांटिटी सो ही हैज सेड दैट यू हैव टू अज्यूम दैट एडियाबेटिक the blower is adiabatic. There are adiabatic conditions. So there is no heat interaction. Q is equal to zero. No heat input, no heat into the system and no heat out from the system. So this is the energy balance equation. Now we'll directly put the values here, but we'll check one thing. We'll make sure one thing that the units are same on both sides. So students usually get confused here while converting the quantities either in kilojoule or joule. I have earlier told you that we'll always try to solve numericals in basic units. If there is kilowatt, we'll convert it into watt. After you are used to numericals, you can solve whichever way you want. So the mass flow rate of air is given as 1 kg per second. In the question, he has mentioned 1 kg per second is the mass flow rate. Now, whether you write it here or not, it does not matter. The enthalpy, you can write it as Cp into T, 1, the temperature is, so whenever you are writing the relation like this, Cpt, you must write this temperature in Kelvin, okay, plus V1 square by 2, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, plus Win, ये तो हमें दिया हुआ ही है. इसी तरीके से आप H2 को भी लिख सकते हो, H2 को लिख सकते हो Cp into T2 plus V2 square divided by 2 into M dot A, okay, Now you have to find M dot A, मैं यहाँ पर भी लिख देता हूँ, you have to find this T2, so what you can write, इसको हम इधर लेके जाते हैं और देखते हैं. अब सब चीज़ों की अगर हम वैल्यू पुट करें, देखो मास की वैल्यू 1 है, इसको हम बार बार नहीं लिखेंगे मास फ्लो रेट को. सो थोड़ा सिंप्लीफिकेशन करते हैं, सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो देखो क्या आएगा, डब्ल्यू इन प्लस वी वन स्क्वायर माइनस वी टू स्क्वायर बाय टू. मैं यहाँ पर आपको इस तरीके से लिख कर दिखा रहा हूँ. दिस सी पी, जनरली इसको पहले इस तरीके से लिखते हैं, सी पी टी टू माइनस टी वन, हो गया ना, इसको इधर लेके आ जाना, बाकी चीज़ें बहुत सिंपल है. अब देखो एक चीज़ मैं बताता हूँ, अगर तुम यहाँ पर टेम्परेचर केल्विन में रखोगे, मतलब अगर T1 को केल्विन में रखा तो T2 भी केल्विन में आएगा, और T1 को अगर तुमने डिग्री सेंटीग्रेड में रखा तो T2 भी डिग्री सेंटीग्रेड में आएगा, क्योंकि यू आर राइटिंग द टेम्परेचर डिफरेंस. याद रखना टेम्परेचर डिफरेंस, तुमने टेम्परेचर डिफरेंस रखा है, इसीलिए जिस उसमें तुम ये क्वांटिटी रखोगे उसी में दूसरी क्वांटिटी भी आएगी. एक से मैं करके दिखाऊंगा, दूसरा तुम लोगों को खुद करना होगा. नाउ द सीपी इज गिवन हेयर एज क्वेश्चन में उसने बोला था आपको, द सीपी इज 1.005 किलो जूल पर केजी केल्विन. और अगर आप वेलोसिटी को देखो तो वेलोसिटी मीटर पर सेकेंड में है, तो आप अगर हाफ एम वी स्क्वायर करोगे तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इंटू किलोग्राम पर सेकेंड इंटू मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, मीटर स्क्वायर डिवाइडेड बाय सेकेंड स्क्वायर, केजी मीटर पर सेकेंड, तो हमारा केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर तो हमारा न्यूटन होता है, तो ये आएगा न्यूटन मीटर पर सेकेंड, यानी आपकी जो यूनिट आएगी इसकी, ये आएगी जूल पर सेकेंड में, और ये इसकी आ जाएगी किलो जूल में, किलो जूल पर सेकेंड या फिर किलो वाट. आपका वर्क इनपुट भी किलो वाट में है, और ये आ रहा है वाट में, तो हम क्या करेंगे, हर किसी चीज को
हर किसी चीज़ को वॉट में कन्वर्ट करेंगे हम, ठीक है। थोड़ा अगर तुम लोग कन्फ्यूज ना हो इसके लिए हम यहाँ पे एम डॉट ए का मल्टीप्लाई भी कर देते हैं। अब हम इसके बाद इनकी वैल्यूज़ को पुट करते हैं। देखो तो मैं आप लोगों को हमेशा बोल रहा हूँ, हमेशा और हमेशा क्या करना है, हमेशा स्टार्टिंग फेज में जब हो यू मस्ट कन्वर्ट किलो वॉट इन टू वॉट। सो इन द क्वेश्चन डब्ल्यू इन किलो वॉट, सो यू विल कन्वर्ट 15 into 1000 प्लस एम डॉट ए की वैल्यू 1 V1 इज वट इज V1 100 का स्क्वायर माइनस 150 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई 2 एम डॉट ए 1 CP 1.005 है, इसको हम 1.005 किलो जूल पर केजी केल्विन है, इसको हम जूल में कन्वर्ट कर लेते हैं तो आ जाएगा 1005 T2 माइनस वट इज द वैल्यू ऑफ T1 हेयर इज 20 degree centigrade। सो If you are writing it in degree centigrade, this T2 will also come in degree centigrade. So as you solve this, you will see that after solving this, T2 will come as 28.38 degree centigrade. So solution वाला part मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, वो आप लोग करते रहना। 28.38 degree centigrade. Kelvin में भी हाँ, इसको केल्विन में करना होगा तो यहाँ पर केल्विन में रखना, ये आएगा 293। जब सॉल्व करोगे तो ये T2 भी केल्विन में आ जाएगा, इट्स नॉट अ बिग डील। सो यू हैव टू कीप इन माइंड दैट यू शुड कन्वर्ट ऑल किलो वॉट्स इनटू वॉट, देयर विल बी नो डिफिकल्टी। अगर आप बुक्स में देखोगे, बुक्स में वो क्या करता है, अगर ये किलो वाट में दिया है तो ये इसको भी किलो वाट में कन्वर्ट करेगा और यहाँ 1000 से डिवाइड लगा देगा। मैंने बहुत बच्चे देखे हैं जो इस चीज़ में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, ठीक है। तो हमेशा हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करोगे प्रॉब्लम को तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आसानी से। सो वील मूव टू अनदर क्वेश्चन। हम सारे क्वेश्चन भी कर सकते हैं बट वी डोंट हैव मच टाइम, so we'll move to the next question. This is 5.2. we are solving this question. एक एक करके हम सारे क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी डील नहीं है। सो अ टर्बाइन ऑपरेट्स अंडर स्टडी फ्लो कंडीशन रिसीविंग स्टीम एट द फॉलोइंग स्टेट। सो ही इज सेइंग वी हैव अ टर्बाइन विजिबल होगा आप लोगों को, विजिबल है। वी हैव अ टर्बाइन, मैंने आपको बताया था अगर टर्बाइन को बनाओगे तो टर्बाइन कुछ इस तरीके से बनती है। दिस इज द इनलेट एंड दिस इज द आउटलेट। सो इनलेट कंडीशन आर गिवन। देखो मैं तुम्हें सच बताऊँ, जब उसने एंथैल्पी दे दिया ना तो हमें प्रेशर से कोई मतलब ही नहीं है और टेम्परेचर से भी हमें कोई मतलब नहीं है। उसने एंथैल्पी दे दी, हमें एंथैल्पी से मतलब है। तो पहले ही बता देता हूँ, एंथैल्पी हेयर एट इनलेट द एंथैल्पी इज 2785 और यह किलो जूल पर केजी में। ओके नाउ द वेलोसिटी इज 33 meter per second, V1 इज 33.3 meter per second नाउ एंड द एलिवेशन। ये देखो यहाँ से इसने एलिवेशन भी दे दिया, Z1 इज 3 meter। नाउ द स्टीम लीव द टर्बाइन एट द फॉलोइंग स्टेट, द प्रेशर इज 20 kilopascal। देखो अगर तुम लोगों को स्टीम कि उसने एंथैल्पी नहीं दी होती, अगर हमें एंथैल्पी नहीं दी होती तब हम लोगों को प्रेशर और टेम्परेचर की जरूरत पड़ती जहां से हम एंथैल्पी को फाइंड आउट करते। बट इन दिस केस ही इज नॉट आस्किंग यू टू कैलकुलेट द एंथैल्पी, वो आपसे प्योर सब्सटेंस में चीजें कैलकुलेट कराएगा। प्योर सब्सटेंस के न्यूमेरिकल जब होंगे उसमें भी चीज आपको कैलकुलेट कराएगा, उसके ऊपर भी हम न्यूमेरिकल्स करेंगे जब उनकी जरूरत पड़ेगी। सुनाओ हमने किया है उसके ऊपर क्वेश्चन किए हैं, ऐसे कैसे हो गया, हमने उसके ऊपर क्वेश्चन किए हैं प्योर सब्सटेंस की जो क्वेश्चन है उनमें करा है हमने ये। नाउ द स्टीम लीव्स द टर्बाइन एट फॉलोइंग स्टेट, द एंथैल्पी इज H2 इज 2512। यहीं पर अगर तुम देखो थोड़ा सा एनालाइज करो तो एंथैल्पी एट इनलेट इज 2785 एंड द एंथैल्पी एट आउटलेट इज 2512। कुछ एनर्जी गैप आ चुका है, किलो जूल पर केजी में है ये। ओके नाउ द वेलोसिटी इज
हंड्रेड मीटर पर सेकेंड कह रहा है। देखो हमने नेगलेक्ट किया था आइडियल केस में, बट यहाँ पर हमें नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। द वेलोसिटीज, इसकी वजह से वेलोसिटी बढ़ जाएगी, जो जो पोटेंशियल डिफरेंस है ना, इसकी वजह से वेलोसिटी बढ़ जाएगी। एंड द एलिवेशन इज जीरो, यानी जेड टू इज इक्वल टू जीरो है, जेड टू इज इक्वल टू जीरो है। ओके, हीट इज लॉस्ट टू द सराउंडिंग एट रेट ऑफ 0.29 किलो जूल पर सेकेंड। क्वेश्चन में उसने कह दिया है कि हीट बाहर जा रही है, क्यू इज इक्वल टू 0.29 किलो जूल पर सेकेंड को हम किस में लिख सकते हैं, वॉट में, किलो वॉट में। नाउ इफ द रेट ऑफ स्टीम फ्लो थ्रू द टर्बाइन इज 0.42 केजी पर सेकेंड, 0.42 केजी पर सेकेंड, यानी मास फ्लो रेट इज गिवन, मास फ्लो रेट फॉर द स्टीम इज गिवन एज 0.42 केजी पर सेकेंड। नाउ ही इज आस्किंग व्हाट इज द पावर आउटपुट ऑफ द टर्बाइन इन द इन किलो वॉट, किलो वॉट में पूछ रहा है, किलो वॉट में कन्वर्ट करके देंगे अभी से, चिंता मत करो, देखते हैं। सो यू हैव टू टेल हिम व्हाट इज द पावर आउटपुट ऑफ द टर्बाइन। पावर आउटपुट की बात कर रहा है, आउटपुट कहाँ मिलेगा हमें, बाहर मिलेगा, मतलब इसमें ऐसी शाफ्ट लगी रहती है जो इसे घुमाएगी, तो हमें पावर आउटपुट चाहिए डब्ल्यू ओ। डब्ल्यू ओ की बात कर रहा है, इसे फाइंड करके देते हैं हम। चलो देखते हैं भाई ये वाला क्वेश्चन भी होता है या नहीं होता है। सो डायग्राम हमारे पास है, ये रहा डायग्राम, इस डायग्राम को देख के आप देखो, यहाँ से ये फ्लो कर रहा है और यहाँ से बाहर निकल गया, ठीक है। थोड़ा सा ड्राइंग उतनी अच्छी नहीं है, बट यू स्टिल हैव टू फॉलो दिस ओनली, यू डोंट हैव एनी ऑप्शन। सो वील राइट द एनर्जी बैलेंस फर्स्ट, अगेन इन योर कन्वेंशनल टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, टाइप ऑफ क्वेश्चन यू विल मैंशन दैट अज्यूमिंग स्टडी स्टेट कंडीशन एंड राइटिंग द एनर्जी बैलेंस विल गिव अस द रेट ऑफ एनर्जी इन इज इक्वल टू द रेट ऑफ एनर्जी आउट। सो फर्स्ट विल राइट द एनर्जी बैलेंस, so what is the rate at which energy is entering here, h1 plus v1 square divided by 2 plus z1, याद रखना इसे मास से मल्टीप्लाई कर दो, मास फ्लो रेट ऑफ स्टीम m डॉट s से रिप्रेजेंट कर देते हैं। सो अब मेरे को एक चीज बताओ, क्या एनर्जी इन हो रही है, इसके अलावा किसी और फॉर्म में एनर्जी इन हो रही है, नहीं हो रही है, ध्यान दो। क्वेश्चन में उसने बोला है हीट इज लॉस टू द सराउंडिंग्स एट अ रेट ऑफ 0.29 किलोवाट, तो हीट लॉस हो रही है, हीट दे नहीं रहे हो तुम इसको, तो यानी इधर कुछ नहीं आएगा, इज इक्वल टू द रेट एट विच एनर्जी इज एग्जिटिंग एम डॉट एस एच टू प्लस, ये तो सेम इसी तरह आ जाएगा, वी टू स्क्वायर बाई टू प्लस जेड टू प्लस। अब देखो हीट इसमें बाहर जा रही है, तो हम इसे क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, इसकी यूनिट किलोवाट में है, तो हम इसके साथ मास की मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, ऑलरेडी फॉर टोटल मास दिया हुआ है इसने, ठीक है, फॉर टोटल मास इसने हमें दिया हुआ है। और अब भैया आउटपुट कहाँ मिलेगा हमें, बाहर की साइड ही तो मिलेगा, एनर्जी आउट की फॉर्म में तो मिलेगा। सो वील राइट इट लाइक इट ऑन दिस साइड, अगर तुम इसे यहाँ पर लिखोगे ना, इस साइड लिखोगे, तो ये डब्ल्यू ओ निगेटिव में आ जाएगा, ये निगेटिव में आ जाएगा, निगेटिव में आने का मतलब ये है कि आपने इसकी डायरेक्शन उल्टी ली है, वर्क निगेटिव में आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है, आपने डायरेक्शन अपोजिट लिया, टर्बाइन के लिए आपने डायरेक्शन अपोजिट ले लिया, ओके। आउट अगर आपका निगेटिव आ रहा है, तो इसका मतलब क्या, आपने डायरेक्शन गलत ली है। जिन क्वांटिटीज में आप आउट और इन रिप्रेजेंट कर देते हो, वो हमेशा पॉजिटिव में ही आएंगी, वो हमेशा पॉजिटिव में ही आएंगी, ओके। सो लेट्स सी हाउ इट कैन बी सॉल्व, अब तो बहुत आसान हो गया, हमें वैल्यूज तो पुट करनी है, बस वैल्यूज पुट करते हैं और सॉल्व आप लोग कर लेना, वैल्यूज पुट करते हैं। अगर वैल्यूज को पुट करें हम और देखें, पहले उसको पुट कर दें और देखते हैं, एम डॉट एस इज 0.42 के जी पर सेकेंड, एच वन की वैल्यू दी है 2785 प्लस वी वन स्क्वायर, वी वन वॉज 33. हो गई थी गलती, देखो ये गलती नहीं करनी आपको, अच्छा हुआ हो गई, यहाँ पर पता चल जाएगा 0.42
ये किसमें, इसकी यूनिट क्या है, किलो जूल पर केजी, यू हैव टू कन्वर्ट इट इनटू जूल, सो यू विल राइट इट लाइक 2785 इनटू 10 रेज टू द पावर 3 प्लस वी वन स्क्वायर बाय 2, 33.33.3 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2 प्लस जेड वन. वट इज जेड वन, जेड वन इज 3 मीटर. यू विल डायरेक्टली राइट इट 3 मीटर. एंड आई एम सॉरी हेयर जी भी आएगा, यहाँ पर जी भी आएगा. 3 इंटू जी को ले लो 9.81 जी जेड जेड इज इक्वल टू द मास फ्लो रेट इज 0.42 के जी पर सेकेंड. वट अबाउट एच टू, एच टू इज 2512 इंटू 10 रेज टू द पावर 3 प्लस द वेलोसिटी एट द एग्जिट इज 100 स्क्वायर डिवाइडेड बाई 2 एंड दिस एट 2 इज 0, 0 इंटू 9.81 करोगे तो 0 के बराबर ही आएगा. प्लस दिस क्यू इज इन किलो वाट, द क्यू इज इन किलो वाट, किलो वाट में दिया है 0.29, तो इसको वाट में कन्वर्ट कर लेते हैं, 290 आ गया है, प्लस 290 प्लस डब्ल्यू ओ. तो अब जो यहाँ से तुम लोग डब्ल्यू की वैल्यू कैलकुलेट करोगे, सिंप्लीफाई करना इसको, सिंप्लीफाई करना और सॉल्व करना, इट्स वेरी आसान है. डब्ल्यू ओ की जो वैल्यू आपके पास आने वाली है यहाँ से, जब आप यहाँ से कैलकुलेट करोगे तो वो किस में आएगी, वॉट में आएगी, वो अराउंड आएगी 112.510. तो उसको फिर किलो वाट में कन्वर्ट करना, क्योंकि इसने क्वेश्चन में हमसे किलो वाट में पूछा 112.51 किलो वाट. ओके, सो आई थिंक दिस इज इनफ फॉर टुडे सेशन. ये दो क्वेश्चंस बहुत काफ़ी हैं, हम कुछ और अच्छे क्वेश्चंस भी करेंगे, तो सिंपल क्वेश्चंस हैं, वेरी सिंपल क्वेश्चंस. वी विल ट्राई टू सॉल्व सम मोर कॉम्प्लिकेटेड, वी कैन से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन. सो इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व मोर क्वेश्चन, यू कैन फॉलो दिस बुक, एंड आई थिंक देर आर अ लॉट ऑफ क्वेश्चन हेयर. 24 क्वेश्चन आर देयर, 24 क्वेश्चन आर देयर, यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन ऑल्सो, और अदरवाइज यू कैन फॉलो संजय. आई विल रिकमेंड यू टू डू सॉल्व the examples of this book also, if you want to get your concepts clear. Okay, so in the next session we'll be solving some more numericals. So till the next session, thank you and take care.